अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं चिकन पकोड़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके लिए चिकन पकोड़ा के लिए है मैंने हाफ़ के जी बोनलेस, इसको छोटे क्यूब्स में कर लिया है और इसमें डाला है 1 टेबलस्पून चिली सॉस, 1 टीस्पून लहसुन पेस्ट, 1 टीस्पून ब्लैक पेपर, 1 टीस्पून कुटी लाल मिर्च, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून भुना कुटा ज़ीरा, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला। इसको हम मैरिनेट कर लेंगे। अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे। ये देखिए 2 अदद प्याज है, 5 से 6 अदद हरी मिर्च है और हरा धनिया। इनको चॉपर में बारीक चॉप कर लेंगे। अगर ये आपको रेसिपी पसंद है, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। ये देखें जी, चॉप हो गए। अब इनको हम चिकन में मिक्स करेंगे। फिर इसमें हम डालेंगे आधा कप मैदा, 1 कप अभी बेसन डालेंगे, 4 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। फिर ये पानी डाल के हम तो इसका बैटर बनाएंगे। हमने 1 कप और बेसन मिक्स किया और 1 टीस्पून चिकन पाउडर। इसको मिक्स करेंगे। अगर आपने ये पूरा नहीं फ्राई करना तो इसको आप बैटर लग करके सेव कर सकते हैं फ्रीज़र में। ये अब बना रहे हैं हम चिकन वेजिटेबल पकोड़ा। ये चाइनीज़ स्टाइल है। ये देखिए, इसकी हाफ़ के जी बोनलेस है। इसके छोटे छोटे से क्यूब्स कर लिए हैं। हम इसमें डालेंगे 1 चिली सॉस, 1 टेबलस्पून सोया सॉस, 1 टेबलस्पून लाल मिर्च, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून चिकन पाउडर, 1 टीस्पून काली मिर्च, आधा कप बंद गोभी स्लाइस, 1 छोटी मीडियम प्याज, 1 छोटी शिमला मिर्च, 3 अदद हरी मिर्चें और 1 अदद गाजर कद्दूकस और 1 कप मैदा है, 4 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर। पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। इसमें डालेंगे 1 टीस्पून लहसुन पेस्ट, चिली सॉस, 1 टेबलस्पून सोया सॉस, कुटी लाल मिर्च, काली मिर्च, नमक, चिकन पाउडर। इसको मैरिनेट करेंगे। ये 1 टेबलस्पून सिरका है, ये मिक्स करेंगे। फिर इसमें हम वेजिटेबल मिक्स करेंगे। अगर आप ये बनाना हो एक दिन पहले आप ये चिकन मैरिनेट करके रख सकते हैं।
जब बनाना उसे 1 घंटा पहले वेजिटेबल मिक्स कर लें। और फिर ये जी मैदा, कॉर्नफ्लोर और 1 अदर अंडा, ये हम मिक्स करेंगे। इसको अच्छी तरह से इसको कोट करेंगे, थोड़ा सा पानी मिक्स करेंगे, अच्छी तरह इनकी कोटिंग हो जाए। जब भी कुकिंग या बेकिंग स्टार्ट करें, हैंड अच्छी तरह से वॉश करें। देखिए जब तक बाइंडिंग हो, ये देखिए ये चिकन पकोड़ा फ्राई हो गया है। चिकन पकोड़ा जब फ्राई करने से पहले मैंने 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा मिक्स किया था। ये देखें जी, अब ये चिकन वेजिटेबल चाइनीज़ टाइप पकोड़े, इसमें मैंने 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर मिक्स किया है। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, फिर ये पकोड़े इसके फ्राई कर लेंगे। आप भी ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छे पकोड़े बनते हैं। अगर स्पाइस आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम से ज़्यादा कर सकते हैं। अभी देखिए आपको फील हो रही है कितनी क्रिस्पी से नज़र आ रहे हैं।